बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। मेरा नाम है तैयब और ये मेरे दोस्त हसन वाईटी हसन। लवली वैसे जानते हैं यूट्यूब पे। तो इंतज़ार की घड़ियां हुई ख़त्म, तो आज हम लेके आ गए हैं बहुत ही मज़ेदार व्लॉग। मजेदार। आपने सबने बहुत ही प्यार दिखाना है, सपोर्ट करनी है। हमें बहुत ज़्यादा हमने बहुत ज़्यादा मेहनत की हुई है इस रूम में, चल झूठा। पीसी में बहुत ही ज़्यादा स्ट्रगल करके हमने इन द एंड बैठ गए अपनी जगह पे। ठीक है, हाँ, ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ऑफिस या अपना गेमिंग ये मेरे गेमिंग रूम। और बताना कमेंट में कि कैसा बना है। कमेंट बनाना, ठीक है। और हम बिफोर और आफ्टर दोनों सीन दिखाएंगे। और जो रूम की डेकोरेशन वगैरह जो भी रूम का सारा सीन है ना, वो आपको तैयब भाई समझाएंगे। बाकी जो क्या बताएंगे नहीं। और जो पीसी बिल्ड करवाने में जो भी सीन हुए थे या और क्या क्या कंपोनेंट्स मैंने लगवाए, वो मैं बताऊंगा आपको। तो वीडियो को देखते रहें। हाँ, तो वैसे अभी आपको मैं बताऊंगा हमारे रूम की हालत पहले किस तरह की थी, उस बाद में किस तरह की थी। तो बहुत ही मेहनत करके, बहुत ही खर्चा करके हमने ये रूम तैयार करवाया, पीसी बनवाया। तो अब आपने लोगों ने बहुत ही ज़्यादा प्यार दिखाना, बहुत ही सपोर्ट करनी है हमें। ठीक है, पहले हमने इस रूम को प्लस्तर करवाया, प्लस्तर करवाने के बाद हमने पेंट करवाया। तो पेंट करवाने के बाद हमने जो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट थी वो हमने वायरिंग करवाई, बोर्ड वगैरह वो लगवाए। 7-8 हज़ार के हमने बोर्ड वगैरह और वायरिंग वगैरह करवाई। तो उसके बाद हमने बैक वाली साइड पे हमने वॉलपेपर लगवाया, बहुत ही हमने प्रिंट करवाया, हसन भाई ने एडिट किया। तो हमने ये प्रिंट करवाया, 4,000 का ये प्रिंट हुआ था। तो इसके ऊपर 1,000 रुपया खर्चा आ गया था, लगाने वाले ने भी लिया, और स्मद वगैरह पट्टी वगैरह लगा के 5,000 में ये पड़ गया। तो उसके बाद हमने ये टेबल बनवाया पीसी का, ये हमें पड़ा 9,000 का। साथ इसके नीचे स्टैंड लग गया और ये बना टेबल बना, तो इसमें 8,000 का हमें ये पड़ गया। उसके बाद हमने लाइटें मंगवाई दराज से, ऑनलाइन दराज से RGB लाइट वगैरह मंगवाई, ऊपर सीलिंग वगैरह की। तो इसमें हमारी बहुत ज़्यादा मेहनत हुई, बहुत ही इस पर खर्चा है। पहले हमने एक स्प्रे मंगवाई, तो वो ऑनलाइन तकरीबन 3,000 की स्प्रे आई थी, दराज से मंगवाई थी। तो उस पर वो लगाई, तो अभी हमने रात को लगाई थी, और जब सुबह आई तो आए तो वो सारी नीचे आ गई थी। तो उस पर हमारा डबल खर्चा हुआ। तो एक दफ़ा स्प्रे लगाई, बाद में फिर हमने ग्लू वगैरह बहुत ही मेहनत करके ना ये दोबारा लगाया। तो अब तक तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। तो लाइटें वगैरह लगा के हमने सीलिंग वगैरह की, तो रूम की हालत कुछ होगी इस तरह। और पीसी के बारे में आपको हसन भाई आकर बताते हैं। आ जाए हसन भाई, किधर हैं? तो भाई लोग, जो पीसी है वो हमने लाहौर से बिल्ड करवाया है, हफीज़ सेंटर से। मुझे यूट्यूब पे एक भाई मिले थे, वैसे तो मैंने बहुत रिसर्च की, फिर जाके ये भाई मुझे अच्छे लगे, इनकी कीमतें अच्छी थी, तो मैंने उनसे पीसी बिल्ड करवाया। तो मैं केसिंग से स्टार्ट करता हूँ। केसिंग मैंने थंडर वालों की लगवाई है, ठीक है। 8GB है, सामने की साइड पे 3 8GB स्ट्रिप्स लगी हैं, और बाकी अंदर तो कोई फ़ैन नहीं मुझे मिला, ठीक है, वो खुद लगवाने पड़ते हैं, डेडिकेटेड लगवाने पड़ते हैं। तो केसिंग मुझे पड़ी थी 8,000 की। उसके बाद फिर मैंने एक पूरा पैक लिया 8GB फैंस का, वो मुझे 5,000 का पड़ गया, ठीक है। अलहदा 3 होते हैं उसमें, तो वो केसिंग में ऐड किए। उसके बाद फिर प्रोसेसर की बात करें, प्रोसेसर मैंने Core i5 11 जनरेशन चूज़ किया, F वेरिएंट, वो मुझे 33,000 का पड़ा। और जो मदरबोर्ड मैंने यूज़ किया है वो H510MH मदरबोर्ड वेरिएंट यूज़ किया है मैंने, गीगाबाइट वालों का। तो ये मदरबोर्ड मुझे 19,000 का पड़ा था। उसके बाद जो ग्राफिक कार्ड है ना, वो तो जो दिल है पीसी का हमारे वो मैंने यूज़ किया RTX 3060, 12GB 192 बिट होता है और DDR6 होता है। तो ये मुझे पड़ा 1,30,000 का। तो अच्छा रेट मिल गया। वैसे उस वक्त GPUs की कीमत आई थी, अभी तो थोड़ी डाउन हुई है। और जो पावर सप्लाई है वो मैंने रेड ड्रैगन वालों की 600 वाट की यूज़ की है, वो मुझे पड़ गई थी 9,000 की। और उसके बाद मैंने दो 8GB की जो है ना रैम्स यूज़ की हैं, 3200 मेगाहर्ट्ज़ की DDR4 की। एक रैम मुझे जो है ना 8,000 की पड़ी है, यानी कि 16,000 की दोनों मुझे रैम्स पड़ी हैं 3200 मेगाहर्ट्ज़ की। उसके बाद बाकी जो LED की बात करूँ तो LED मैंने ली है 16 हॉर्स की LED है, 1080p है, 24 इंच की है। तो ये मुझे 15,000 की पड़ गई। तो बाकी उसके बाद मैंने बुफर्स वगैरह लिए, बुफर्स वगैरह मुझे 12,000 के पड़ गए हैं।
जो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। उसके बाद फिर कीबोर्ड माउस वगैरह भी लेना है, उनका भी बहुत ही खर्चा है, यानी कि कीबोर्ड माउस वगैरह का मेरा जो कॉम्बो है वही 5000 का वो आ जाना है। और चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। और अभी हेडसेट लेना है, गेमिंग चैनल स्टार्ट करना है तो उसके लिए लेना ही लेना, तो वो भी मेरा कोई तकरीबन 8000 का तो आना ही आना है, क्योंकि अच्छी क्वालिटी आपको दूंगा, टेंशन न लेना। तो बस पीसी यही था। हाँ तो गाइस हमारे इस रूम में और पीसी में हमारा टोटल जो खर्चा है ना 3 लाख से ऊपर लगा है। तो अभी आपने हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करनी है, हमें दोनों चैनल्स को, व्लॉगिंग के चैनल को भी और गेमिंग के चैनल को भी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे सब पे, सोशल मीडियाज़ के फेसबुक, इंस्टाग्राम, टिकटॉक, तो सब में आपने अपना प्यार दिखाना है बहुत ज़्यादा। तो अभी आपने ये व्लॉग बताना है किस तरह का आपको हमारा रूम लगा और हमारा पीसी लगा, और आपने बताना है कि हमारे वो व्लॉगिंग में गलती हुई है, कोई मिस्टेक हुई है, तो अभी आपने बताना है, वो नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह क्लियर कर देंगे। ओके गाइस, नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपने बहुत सारा ख्याल रखिएगा। बंद कर